3 मोस्ट इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट एक्सटिंक्ट एनिमल। नंबर 1, ड्रेडनोटस, जो कि एक लॉन्ग नेक वाला डायनासोर था, जो कि दुनिया में सबसे लंबे समय तक जिंदा रहने वाला लार्जेस्ट लैंड एनिमल था, जो कि 77 मिलियन ईयर्स अगो पुराना था। नंबर 2, वोली मैमथ, जो कि विशालकाय हाथी थे, वो 4000 साल पहले ही एक्सटिंक्ट हो चुके थे, लेकिन साइंटिस्ट ने इन विशाल हाथियों को साइबेरिया में ढूंढ निकाला। इनमें से बहुत सारे हाथी बर्फ में जम चुके थे और इनकी बॉडी प्रिजर्व हो चुकी थी। नंबर 3, ऐसा माना जाता है कि धरती पे जो जानवर रहते हैं उनमें से 99.9% स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन हम जो स्पीशीज देखते हैं वो सिर्फ 0.1% है। अमेजिंग है ना।